अस्सलाम वालेकुम। तो आज के व्लॉग में कुछ स्पेशल तो होने वाला नहीं है, पकाने वाला नहीं मैं, ये अबू लाए थे कबाब, इसका ही मैंने कहा चलो व्लॉग बना देते हैं। मैंने कहा डेली चल रहे हैं, आप डेली व्लॉग बना रहे हैं तो इसका भी मंड देते हैं, बीच में क्या फ़र्क पड़ता है। ठीक है, आप इतनी देर में चैनल को सब्सक्राइब लाजमी करें क्योंकि 94.2% लोग सब्सक्राइब किए बगैर देख रहे हैं, जिसकी वजह से मेरी वीडियो की रीच गिर गई है और व्यूज़ ही नहीं आ रहे। मतलब के व्यूज़ आ रहे हैं लेकिन फ़ायदा नहीं है उन व्यूज़ का। ठीक है, टेस्ट बताता जाऊँ आपको, इसका टेस्ट बहुत ही ज़बरदस्त किस्म का था, आप भी ट्राई करें। और उसके बाद मैं चला गया कुछ मीठा खाने। ये वाला फ्लेवर है आइसक्रीम का, ओरियो फ्लेवर है इसका। ये जो फ्लेवर है ना, ये मेरा बचपन से ही फेवरेट है। आप भी लोग भी ट्राई करें ये फ्लेवर, और मुझे कोई डिश या चैलेंज दे कमेंट में तो मैं ज़रूर ट्राई करूँगा। मिलते हैं आपके नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।